ଭାବର ରଜୁରେ ଟାଣି ହୋଇ ଗଡ଼ିଲାଣି ଭାବଗ୍ରାହୀଙ୍କର ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥ। ମହାପ୍ରଭୁ ବିପୁଳ ଭୁଜକୁ ବିସ୍ତାର କରି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଭୟଦାନ କରି ବଡ଼ଦାଣ୍ଡରେ ସୁନ୍ଦର ରଥଯାତ୍ରା ଲୀଳାକୁ ପ୍ରଦର୍ଶନ କଲେଣି। ଧୀରେ ଧୀରେ ଶ୍ରୀଗୁଣ୍ଡିଚା ମଣ୍ଡପ ଆଡ଼କୁ, ତାଙ୍କର ଜନ୍ମବେଦୀ ବା ଜନକପୁରୀ ଆଡ଼କୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଏ ଗତି, ଆଉ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ରଥରେ ଦେଖି ଭକ୍ତ ମନରେ ନାନା ପ୍ରକାରର ସୁନ୍ଦର ଭାବନା। ଜଣେ କହୁଛି, ଇଏ କିଏ ସେ ମିତ କିଏ ସେ ଲୋ, ମୋ ମନ ରହିଲା ଲାଖି। କହିଲା, କାହିଁକି ତୋ ମନ ଲାଖି ରହିଲା? ଭାବିଲା ବୋଧେ ଭଲ ଉତ୍ତରଟିଏ ମିଳିବ, ମନଟା ଯେଉଁଠି ଲାଖି ରହିଛି କିଛି ଗୋଟେ ସର୍ଷା ଉତ୍ତର ମିଳିବ। କିନ୍ତୁ ଇଏ କ'ଣ କହିଲା ଯେ ମୋ ମନ ଏଇଥିପାଇଁ ଲାଖି ରହିଲା? ଇଏ ଭାଲୁଣୀ ପରାଏ କାଳିଆ ମୁହଁକୁ, ଚାଲୁଣୀ ପରାଏ ଆଖି। ଆଉ ଗୋଟେ ଭାଲୁଣୀ ଦେଖିଲେ କ'ଣ କାହା ମନ ଲାଖି ରହିବ? କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଆ କବିର ଇଏ ଗାନକୁ, ଇଏ କଥାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ପ୍ରଶସ୍ତି ହିସାବରେ ଗ୍ରହଣ କରିପାରିବା। ସାମାଜିକ ଦୂରତ୍ୱ ରକ୍ଷା କଥା ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ, ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତ କଥା ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ, ସାମାଜିକ ଜୀବନଯାତ୍ରା କଥା ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ। ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ ତ ଘୋଷଣା କରିଦେଲେ ଯେ ଇଏ କିଏ ସେ ନା, ଇଏ ସାକ୍ଷାତରେ ଦେହଧାରୀ, ଇଏ ଦେହ ଧାରଣ କରି ଏଠି ଲୀଳା କରୁଛନ୍ତି। ଶ୍ରୀ ସୋ ମାନୁଷ ଲୀଳୟା, ଯେଭଳି ଭାବରେ ମନୁଷ୍ୟ ତାର ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନରେ ଅଦ୍ଭୁତ ଅପୂର୍ବ କର୍ମମାନ କରୁଛି, ତେଣୁ ଆଙ୍କ ସାମାଜିକ ଜୀବନଟି ବି ସେଇଆ। କିନ୍ତୁ ଆକୁ ଦେଖି କବି କହୁଛି, ବଡ଼ ଲୋକ ଘର ପୁଅ ବୋଲି ସିନା କେହି ନ କହନ୍ତି କିଛି, ଆହେ ଭଉଣୀକୁ ଘେନି ଦାଣ୍ଡେ ବୁଲିବାର କାହା ଘରେ ଦେଖା ଅଛି। ତମେ ବଡ଼ ଫାଜିଲି ଲୋକ ହେ, ଏମିତି କ'ଣ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରୁଛ? ଭଉଣୀକୁ ସାଙ୍ଗରେ ଘେନି ଦାଣ୍ଡରେ ବୁଲିବାଟା ସାମାଜିକ ପରମ୍ପରାରେ ଶୋଭାୟମାନ ନୁହେଁ। କଥାଟା କେତେ ଠିକ୍, କେତେ ବିଚାର୍ଯ୍ୟ। ଆସନ୍ତୁ, ସୁଖଦେବ ମହାନ୍ତିଜୀ ବଡ଼ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆକୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବେ, ତାଙ୍କ ମନର ଅପୂର୍ବ ଭାବନା ସବୁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ଭିତରେ ଜୀବ ବ୍ରହ୍ମ ଏବଂ ମାୟା, ଏ ସମଗ୍ର ଜଗତ, ଏ ସମଗ୍ର ଜଗତ ଆଚ୍ଛନ୍ନିତ ହେଇଛି ମାୟାରେ, ଏବଂ ଜୀବ ସେ ମାୟାକୁ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ କରୁଛି। ମାୟାର ପଟଳକୁ, ମାୟାର ଆବରଣକୁ ଭେଦ ନ କଲେ ଜୀବ କେବେ ହେଲେ ବ୍ରହ୍ମ ସାକ୍ଷାତକାର କରିପାରିବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ତିନୋଟି ରଙ୍ଗ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏ ଯେଉଁ ତ୍ରିମୂର୍ତ୍ତି, ବିଶେଷ କରି ତ୍ରିରଥ, ରଥତ୍ରୟ, ଏଇ ତିନୋଟି କଥାର ପ୍ରତିନିଧିତ୍ୱ କରୁଛନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଜୀବ ବଳଭଦ୍ରଙ୍କର ରଥ, ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ରଥ, ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥ। ଦେଖନ୍ତୁ, ପଦ୍ମପାବନ ସ୍ୱାମୀ ଦର୍ଶନ ଦେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ମନପ୍ରାଣକୁ ପୁଲକିତ, ଆଲୋଡ଼ିତ ଏବଂ ଆବେଗ ସ୍ପନ୍ଦିତ କରି ତୋଳୁଛନ୍ତି। ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥ ଉପରେ ଆରୋହଣ କରି ମହାପ୍ରଭୁ ତାଙ୍କର ଅପୂର୍ବ ଯେଉଁ ନୟନର ଜ୍ୟୋତିରେଖା, ସମସ୍ତଙ୍କ ଉପରେ ତାଙ୍କର କୃପା ବାରି ବର୍ଷଣ କରୁଅଛନ୍ତି। ଏବଂ ଇଏ ଗୋଟିଏ ତତ୍ତ୍ୱ, ଇଏ ହେଉଛି ବ୍ରହ୍ମ। ଗୋଟେ ପଟେ ବ୍ରହ୍ମ, ଗୋଟେ ପଟେ ମାୟା, ଗୋଟେ ପଟେ ଜୀବ। ଜୀବ ଆଗରେ ରହିଯାଇଛନ୍ତି ମାୟା, ଯେମିତି ଲକ୍ଷ୍ମଣ, ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ ଆଗରେ ସୀତା, ସୀତା ଯଦି ବାଟ ନ ଛାଡ଼ିବେ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ରାମଙ୍କୁ ଦେଖିପାରିବେ ନାହିଁ। ଯେଉଁ କଥା କହୁଥିଲେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ପାର୍ଥସାରଥୀ ମହୋଦୟ, ଉଭୟ ବିଚ୍ ଶ୍ରୀ ସୋହତି କୈସା ନା ବ୍ରହ୍ମ ଜୀବ ବିଚ୍ ମାୟା ଦେଇସା, ଇଏ ସମଗ୍ର ଜୀବ ଜଗତକୁ ଏଇ କଥା, ଏଇ ବାର୍ତ୍ତା ଆସୁଛି ଯେ ହେ ଜୀବ, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାୟା ତୁମକୁ ପ୍ରତିବନ୍ଧକ ହେଇକି ଅଛି, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାୟା ତୁମ ପଥରୋଧ କରିଛି, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ ବ୍ରହ୍ମ ସାକ୍ଷାତକାର କରିପାରିବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଶାରଦ ସେ ସମହେ ସବିଧି ଆଗମ ନିଗମ ପୁରାଣ, ନେତି ନେତି କହି ଯା ସୁଗୁଣ କର ହିଁ ନିରନ୍ତର ଗାନ। କିଏ ଗାନ ନ କରୁଛି ମହାପ୍ରଭୁ ତୁମ କଥା? ସରସ୍ୱତୀ, ଶେଷନାଗ, ସ୍ୱୟଂ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ, ସ୍ୱୟଂ ବ୍ରହ୍ମା, ସ୍ୱୟଂ ଶଙ୍କର, ଇଏ ସ୍ୱୟଂ ଶେଷନାଗ ସମସ୍ତେ ଗାନ କରୁଛନ୍ତି, ସ୍ୱୟଂ ବୃହସ୍ପତି, କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ତି ନେତି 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 ନ ଇତି ନ ଇତି ନ ଇତି ନ ଇତି। ଧନ୍ୟ ଏ ନୀଳାଦ୍ରି ମଣ୍ଡଳ, ଧନ୍ୟ ଏ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ଏବଂ ନୀଳାଚଳ ଧାମରେ ଆଜି ଅପୂର୍ବ ଯେଉଁ ସୁନ୍ଦର ଲୀଳାକୁ ଆପଣ ବ୍ୟକ୍ତ କରୁଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁ, ଆପଣ ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥରେ ଯାଉଛନ୍ତି, ଏ ରଥର ଯେଉଁ ଅପୂର୍ବ ବର୍ଣ୍ଣନା, ଏ ରଥ କେମିତି ଯାଉଛି, ଏବଂ ଏଇ କଥାକୁ ଯେତେବେଳେ ଲେଖୁଛନ୍ତି କବି ବ୍ରଜନାଥ ବଡ଼ଜେନା, ମର୍ଦ୍ଦଳ ଘଣ୍ଟ ମୃଦଙ୍ଗ ଉପାଙ୍ଗ
और बेन बिरा बिना बीर काहर भेरी तैलंग बादन सुंदर गायन मोहन राग हे मानन हारी मानस हारी धू धू नागर नैवत सारा धो धो मेघा घन घन मार ढोल ढकारा तमुक टकोरा घंटा घंट जय शंख पुकार अपूर्व भाव रे वाद्य नादर ताले ताले घोष घंटुआ मानकर घंट नादर ताले ताले गड़ी चली ये जातिर नंदी घोष रथ गड़ी चली जीवन पथरे जमती ये रथ गड़ी चली जातिर जीवन पथरे रथ गड़ी चली जुग जुग धरी काल काल धरी ये तीन रथ अतीतरे ये छटी रथ होते एपट तीन रथ सेपट तीन रथ मझीरे बहुला पूरी सहर रे बहुला तीनोटी नदी गोटे मालिनी नदी गोटे मिटियाणी माँ मूषा नई आ गोटे मंगला नई मंगला हाट पटे मंगला नई आ गोटे रहीगला अठनला पाखे मूषा नई मिटियाणी नई एवं पूरीर मझीरे बड़दाण्ड मझीरे प्रवाहित होता मालिनी नदी से जो मालिनी नदी ताकु कपिलेश्वर देव महाराज जेतेबेले पोताइले ता फळरे एपटे तीन रथ सेपटे तीन रथ छ रथर प्रतिबंधक दूर होगा आपण देखते आहा अपूर्व शोभा विस्तार करुछंती नंदीघोष रथ एवं ये जो नंदीघोष रथ रे किए बसी प्रकृत रे आपण देखते ये होंगे समग्र विश्वर विमोहन पुरुष जहाँ पाखे ये मोहिनी मंत्र अच्छी समग्र विश्व को ये विमोहित कर अति सुंदर नागर बर नागरी नारी धैर्य हर श्री नंदी घोष रथ रथिए रथांग धर गो ये नंदी घोष रथर रथिपुरुष बसी जहाँ दर्शन मात्रे समस्त पापताप संताप पलायन करूँ नंदी घोष रथर अपूर्व साजेणी नंदी घोष रथ से संयोजित होता अपूर्व अश्व मैंने से शोभा विस्तार करूँ ए समग्र ये रथयात्रा गोटे वार्ता दूसरी जगत को जे आम समस्ते सम्मिलित भाव जदि रहा ताहले आमे महाप्रभु सेवार किसी अंशग्रहण करता ही आम शक्ति ये संगति होमर शक्ति तेणु आम समस्ते जदि एकत्र भावापन्न हवा जहाँ भितरे भिन्नता अच्छी रंग भिन्नता अच्छी जातिर भिन्नता अच्छी सेवार भिन्नता अच्छी चलनी भिन्नता अच्छी विभिन्न प्रदेश को नहीं भिन्नता अच्छी जिते भिन्नता थिले समस्त भिन्नता भितरे अभिन्न सुंदर मूर्ति जगन्नाथ होती अभिन्न तत्व एवं से ही अभिन्न तत्व को आपण मान प्रत्यक्ष करूँ तेणु यूनिटी इन डायवर्सिटी बहुत्व जो एकत्व से एकत्वर वार्ता को प्रचार करूँ महाप्रभु जगन्नाथ आज देखु देखु ये सुंदर मैत्री बड़दाण्ड में गड़ी जाऊँगी जातिर अपूर्व रथ एवं से रथर रथी होती स्वयं महाप्रभु जगन्नाथ एवं जी समग्र विश्व को यही संगतिर वार्ता कहते समग्र विश्व को एकत्र वार्ता दौंट समग्र विश्व को मैत्री चेतनार वार्ता दौंट समग्र जगत को मैत्री दृष्टि दर्शन करे समग्र विश्व मते मित्र दृष्टि दर्शन करूँ महाप्रभु जगन्नाथ अमृत दृष्टि ये जगत को चाहती अमृत बारी वितरण करुंतर से अमृत दृष्टि जदि पड़ जाए ये जाति उपरे जदि ये रथ गड़ब ताहले ये जो कोरोना फोरोना चर्चा होते बाधा विघ्न विपत्ति सबू गड़ब सबू गड़ब सबू गड़ब सबूपर रथ गड़ब रथ चढ़ीज एवं सबू दुख विपत्ति आपे आपे पलायन कर जो उपनिषद कहले कहले तस्मिन दृष्टे परावरे भिद्यते हृदय ग्रंथि सिद्यन्ते सर्वसंशया खीयते चाष्य कर्माणी तस्मिन दृष्टे परावरे तस्मिन दृष्टे महाप्रभु खाली आपण टिके दृष्टि पकई दियंतु ये जाति उपरे ए व्यक्ति उपरे ए समाज उपरे ए राष्ट्र उपरे ए प्रदेश उपरे ए जिला उपरे समग्र विश्व उपरे मानव जाति उपरे प्राणी जगत उपरे ए पृथ्वी उपरे अंतरिक्ष उपरे वृक्षलता उपरे नदी रे नदी उपरे समुद्र उपरे सबु उपरे आकाश उपरे आपण कृपा भूमा पर्यंत व्यापी महाप्रभुंकर करुणा अंतरिक्ष रे विंची हे जाईची पतित पावनंकर अपूर्व जस केड़े सुंदर शब्द रे कहुतिले नेति नेति कही वेद पुकारा तेणु वर्णन करिपारी नहंती वेद अनेक तत्व ए मैत्री बड़ दाण्ड रे प्रगतिर रथ सुंदर भाव रे घर घर नाद करी
प्रकटित होती रथजात्रा हम रथजात्रा न हो गोटाए द्वंद्व भितर गोटाए जाति जगन्नाथ प्राण सी बड़ आउट पाउट होता महाप्रभु तार आउट पाउट भाव उत्तर दे सुंदर ये अपूर्व रथजात्रा अनुष्ठित से रथजात्रार यो बरणी महाप्रभु रथर जो चलन से रथ चलन रे हृदय बड़दाण्ड में संचरित होता जो भाव से भाव को शब्द रे ग्रंथि आपण मान पाखे परेषण करेंगे पूज्य रामचरण दास जी महाराज। यं ब्रह्मा वरुणेन्द्र रुद्र मरुतः स्तुन्यन्ति दिव्यैः स्तवैः वेदैः सङ्गपदक्रमोपनिषदैः ऋगायन्ति यं सामगा ध्यानावस्थितो तद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यस्यां तन्न विदुसुरासुरगण देवाय तस्मै नमः। रथचक गड़िला बड़ दाण्डरे आज जो रथ को देखापी सकल जन व्याकुित तो होकरी परदा पाखे बसी समस्ते चाहते केत नंदीघोष रथ गढ़ केत रथे से बामन को आम दृष्टिगोचर भितर को आणवु आपण मैंने जानते बार मस बारोटी अधिपति देवता था आषाढ़ मास अधिपति देवता होती श्री बामन तेणु आज रथे तो बामनम दृष्टा रथरे बामन वृत्ति के दर्शन करी जीव जगत निश्चित भाव रे उधार होची एवं निष्ठ को कृतार्थ मन करुची बड़दाण्ड रथ गढ़ुची बड़दाण्ड आज जो दाण्ड घर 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 नादर चतुर्दश प्रकंपित होची आग को माड़ी चली ये माड़ी चलवा आग को चलवा हूँ तार धर्म चरीवेति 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 वेद सर्वदा कही आसी अरे आग को चलो से कथार कहा जाए नंदीघोष रथर पछ घुंचा ना रुक्मिणी रथ जो भाई पछ को घुंचे ना से नंदीघोष रथ मध्य पछ घुंचा दिए ना आग को चलो ये जो अनंत कोटि ब्रह्मांडर जी होती अधिनायक एवं सृष्टिर सकल प्राणी जगतर जी होती पदक्षेपर परम नियंत्रक सी आज बड़दाण्ड में जाती जहाँ दर्शन रे सकल प्राणी आत्म विभोर होकर मन पड़े श्रीमद भागवतर से ही कथा जो कथा मुझे टिके आगर मोर बड़ भाई के कहती जितेबले समग्र समस्त प्रकार हारीगला श्री दुर्योधन हारीगला एवं पचारा भाई कौन पे हारी जा पद स्पर्शे जार फुटे पद्म फूल जहाँ पाद स्पर्शे पद्म फूल फुटे ये भाई जहाँ पाखे इच्छा मृत्यु पाइला वाला श्री भीष्म एवं हाथ में अस्त्र पर्यंत नमरी बाहर शक्ति सी होती द्रोण एभली वीर था कौन पे मुझे युद्ध हारीगली मारे बोली कही कही पांच दस दिन युद्ध कर शेष निजे मरीगले द्रोण भीष्म एवं मारे बोली कही पांच दिन पर्यंत युद्ध कर मरीगले श्री द्रोणाचार्य आज षोड़श दिन युद्ध युद्धभूमि पचारुंट आज तृतीय सेनापति भाव में विराजमान कर्ण आज परम बंधु हिसाब से पचारुंट कर्ण को श्री दुर्योधन भाई मत सत्य कह ए युद्ध कौन पे मुझे हारी जाऊँ आ युद्ध में मुझे जितबि कि हार भी आज मत सत्य कह से बेले बुझे दौंते कर्ण कहले भाई ये युद्ध तोर निश्चित जयुक्त हाँ ये रथरे जो भाई भाव में अर्जुन रथरे सारथी अच्छी से भाई गोटे सारथी जदि तू मत दिंतु से भाई गोटे सारथी जदि मो रथ में खजी दिंतु ताल गोटाए महाभारत नुह गोटे महाभारत विजय चिन्ह तिलक मु तो मुंडे खजी दिंतीपर से एक सारथी आज से नंदीघोष रथ से सारथी बसी मतली धीरे धीरे महाप्रभु रथ को आग को आगे नहीं जाऊँ जिते बड़े इंद्र श्री दुर्योधन हारा परिशेष
द्रोणनंदन अश्वस्थमा पहुंचला कह मत कि समय पर सेनापति कर एवं बुड़ी जाऊथवा कुटाक्ष को जेबले भरोसा करे सेबले श्री दुर्योधन श्री द्रोणाचार्य नंदन को सेनापति पदरे वरण कला कला निश्चित भाव पांडवा करी मेदिनी किंतु कौन कला से पांचटा सोईथिबा पिला मानको पांडवंकर निहत करदेला निधन करदेला एवं परिशेष गोटे बोली छुआ पेट भितर थिला उत्तरार ताकू मारिदेले वंश बुड़ीज भाभी ब्रह्मास्त्र को श्री उत्तरार गर्भ को निक्षेप कला श्री अश्वस्थामा एवं से बेले उत्तरा देखला कौन से प्रकार रक्षा नाई कारण एक संपूर्ण भाव दृश्यमान हो ना विधि व्यवस्था सर मो पेट भितर पशिचे एवं सी मत कष्ट दूँ जंत्रणा दूँ महाप्रभु मोर जहाँ हो जाऊ कि मो पेट भितर छुआ जमी निर्विघ्न रहू तार जमी कि न हो गोटे श्लोक मन पड़े श्रीमद भागवत टाणुआ श्लोक जो श्लोक उतरा हाथ जोड़ी कांदी कांदी कर प्रभु पाही पाही महाजोगिन पाही पाही महाजोगिन देव देव जगतपते हे जगतपते हे जगन्नाथ आपण ही मोर रक्षक मत रक्षा करेंगे नान्यम तदभयम पश्ये आउ कहीं मत अभय दान करे ना धान्यं तदा भयं पश्ये मृत्यु जत्र परस्परम तेणु हे प्रभु आपण ही मोर रक्षक तेणु हे जगन्नाथ आसी विश्ववासी रक्षक होती आपण आपण को भी आउ कहीं रक्षाकर्ता ना जगत में तेणु हे जगन्नाथ पाही पाही महाजोगिन देव देव जगतपते ये करुणार भयर समस्त को सुरक्षा दिंतु करुणा महामारी के आप हटे दिंतु आपण ही एकम्र रक्षक आपण ही एकम्र भरोसा आपण ही समर्थ कर्तुं समर्थ महाप्रभु आपणकर श्रीचरण तले कोटि कोटि प्रणाम पणिवा कोटि कोटि प्रणाम सतरे महाप्रभु जेते बेले भाव को ग्रहण करंती भक्ति जेते बेले महाप्रभु को पाखरे करुणा रस सिक्त हो जाए सेते बेले महाप्रभु करुणा करिवा पई बाध्य हो जानती से अकारण करुणा करिवारे भारी समर्थ किछि आवश्यक कारण रो आवश्यकता नाही केवल भक्त तांक पाखरे निज दुख को जणैवा पई निज भितरे गभीर आत्मविश्वास श्रद्धा जात करै परिले हला श्रद्धा आ विश्वास जोड़िए ओलट सुकर उपरे ए रथरे शोभायमान अछंती आपण माने एक कथा को मध्य देखी चंती दुख को जणैवा पई सिद्धुराचार्य निज भितरे सामाजिक दूरत्व रक्षा कथा आम चर्चा करूचे स्वच्छ भारत कथा आम चर्चा करूचे सामाजिक जीवन यात्रा कथा आम चर्चा करूचे स्कंद पुराण तो घोषणा करदे जे ये किए से ना ये साक्षात रे देहधारी ये देह धारण कर लीला करूचंती श्रीसो मानुष लीलया जे भली भाव रे मनुष्य तार दैनंदिन जीवन रे अद्भुत अपूर्व कर्म मान करूचे तेणु आंको सामाजिक जीवन टी भी से किंतु आपको देखी कवि कहूँ बड़ लोक घर पुओ बोली सीना कहीं न कहती किसी आए भौणी को घेनी दांडे बुलवार कहा घरे देखा अच्छी तुम बड़ फाजिल लोक है इमिती कौन कार्यक्रम करुच भौणी को सांगरे घेनी दांडरे बुलवाटा सामाजिक परंपरार शोभायमान नुहे कथाटा के ठीक केचार्य
आसतु सुखदेव महांती जी बड़ सुंदर भाव आपण मानक उपस्थापन करिवे तांको मनर अपूर्व भावना सब जय जगन्नाथ। समग्र विश्व ब्रह्मांड भितरे जीव ब्रह्म एवं माया ये समग्र जगत आच्छन्नित होइछि माया रे एवं जीव से माया को प्रत्यक्ष करुछि। मायार पटल को मायार आवरण को भेद न कले जीव केबे हेले ब्रह्म साक्षात्कार करि पारिबो नाही। तेणु ये जो तीनोटी रंग आपण देखुछंती जो त्रिमूर्ति विशेषकर त्रिरथ रथत्रय ये तीनोटी कथार प्रतिनिधित्व करुछंती। गोटे होउछि जीव बलभद्रंकर रथ, गोटे होउछि जगन्नाथंकर रथ नंदीघोष रथ। देखंतु पद्मपावन स्वामी दर्शन दउछंती एवं आम समस्तंकर मन प्राण को पुलकित आलोडित एवं आवेग स्पंदित करि तोळुछंती। नंदीघोष रथ उपर आरोहण कर महाप्रभु तांकर अपूर्व जो नयनर ज्योति रेखा समस्त कृपा बारी वर्षण करूँचे ये गोटे तत्व ये हूँ ब्रह्म। गोटे पटे ब्रह्म, गोटे पटे माया, गोटे पटे जीव। जीव आगरे रही जाती माया, जमती लक्ष्मण लक्ष्मण का आगरे सीता, सीता जदि बाट न छाड़े लक्ष्मण राम को देखिपारे ना। जो कथा कहते श्री श्रील पार्थसारथी महोदय उभय बीच श्री सोहति कैसा न ब्रह्म जीव बीच माया जैसा।